शिवानी मैं जा रहा हूँ। बेटा देखता जा। फिर लड़की आती है और ससुर को जोर से थप्पड़ मारती है और कहती है तूने घर का काम नहीं किया। फिर ससुर कहता है अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ। फिर से ससुर को जोर से थप्पड़ मारती है और कहता है घर का पूरा काम हो जाना चाहिए। अब आगे जो किया उसे देखने से पहले आज देखते हैं भोलेनाथ जी के लिए कौन कौन वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव। फिर ससुर कहता है बहू मैं तेरा ससुर हूँ। ससुर कहता एक बार मेरे बेटे को आ जाने दे फिर तुझे बताऊंगा। फिर बहू कहती है अच्छा तो तू अपने बेटे को बताएगा।